तो दोस्तों आपको नजर आया किस तरीके का इसमें जो आवाज हुआ है, जो शोर हुआ है, और किस तरीके से हमने आपको नजर आ रही है कील ये, और आपको पहले सिंगल कील था इधर, अभी डबल कील हो चुका है। और ये हमारा जो पहले से लटका हुआ था जो ढक्कन जो है कवर है, और ये अभी आपको नजर आ रहा है कितना साउंड, बहुत ज्यादा साउंड था। तो मेरे कान है वो मतलब एक तरीके से सुन सा हो गया था, और पसीना आ चुका है मेरे, काफी ज्यादा है। लेकिन आपको मैं ये बता दूं कि सेफ्टी के लिए आपको पूरा ध्यान रखना है, कहीं कोई लापरवाही नहीं बरतनी है, क्योंकि ये नुकसान वाला आइटम है। ये एक बंदूक की तरह काम करता है, गन की तरह काम करता है, और